Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. दोस्तों स्वागत है आप सभी को मेरे चैनल पर। मैं वापस आ गया हूँ एक और वीडियो के साथ आप सबको एंटरटेन करने के लिए। दोस्तों आज मैं आया हूँ आरडी नेचर्स रिट्रीट रिसोर्ट। मेरे कोलीग्स के साथ आया हूँ यहाँ पर थोड़ा टाइम स्पेंड करने के लिए, एंजॉय करने के लिए। बहुत अच्छा रिसोर्ट है। आज हम लोग यहाँ पर मस्ती करने वाले हैं। क्या क्या मस्ती कर रहे हैं आप मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो पे। चलिए ये देखिए आप। दोस्तों वाटरफॉल्स ये नेचुरल नहीं है, आर्टिफिशियल है, बनाया है रिसोर्ट वालों ने। ये देखिए ऊपर से पानी गिर रहा है। इसके सामने बिल्कुल सामने लेक है जहाँ पर बोटिंग कर सकते हैं हम लोग। इसके सामने ही बिल्कुल एकदम सामने है, तो बहुत अच्छा है देखने के लिए। ये देखिए यार डिसअपॉइंटिंग ये है कि पूल बहुत छोटा है यहाँ पर। पता नहीं सब लोग अगर पूल में आ जाएंगे तो शायद पानी बाहर हो जाएगा, उतना छोटा है। बट अच्छी जगह है। ये देखिए अभी मैं गुफा के अंदर जाने वाला हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर एक गुफा है, तो इसके अंदर जाने वाला हूँ मैं अभी। भाई साहब वेलकम ड्रिंक बना रहे हैं हमारे लिए। तो दोस्तों मैं पी रहा हूँ वेलकम ड्रिंक। ये देखिए हरा हरा, बहुत ज़बरदस्त है। तो हमें कूपन्स दिया गया है पर पर्सन 6 कूपन्स। तो 6 तरह की गेमिंग एक्टिविटीज़ हम लोग यहाँ पर खेल सकते हैं, जिसमें है रोप क्लाइंबिंग, शूटिंग है, फिर बहुत सारे गेम्स हैं। मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ, एक एक करके खेल के बताता हूँ। तो चलिए ये देखिए उस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक आना पड़ेगा। ये रहा हमारा पहला रोपिंग एक्टिविटी। एक बंदा ऑलरेडी ट्राई कर रहा है वहाँ पर। इतना इजी तो नहीं दिख रहा है, ये बहुत बैलेंसिंग की ज़रूरत है दोस्तों। ये देखिए मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए बंदा बहुत तकलीफ़ पड़ के आ रहा है वहाँ से। गुड गुड गुड। आगे पकड़ना, पीछे नहीं ले जाना। ऐसा पकड़ के एक एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। ये पकड़ा स्टेप, हां रखो, हां ऐसा रखो, हां छोड़ दो। हे अरे कितने आसानी से कर लिया भाई आप। वो लंबा रास्ता है देख हीरो, मेरे पाँव पूरे 2 हो जाएंगे अभी। अरे अरे करो, कुछ नहीं होता, ट्राई करो। चलो चलो
कितनी आसानी से जा रही है ये देखो। कमान कमान रहीम भाई, हिला हिला हिला, और once more ನೀನು ಚಪ್ಪಲಿ ರಿಮೂವ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿತ್ತು. ಅದೇ ನಾನು ಹೇಳಿದ್ದೆ, ಸ್ಲಿಪ್ಪರ್ಸ್ ಇಲ್ದಿರ ಆರಾಮ್ಸೆ ಹೋಗ್ಬೋದು. ओ दोस्तों, थोड़ा डर तो लग रहा है, ट्राई करने में क्या जाता है, देखते हैं। लड़की कर रही है यार, हम लोगों को करने के लिए क्या है। ये देखो दूसरी लड़की जा रही है अभी। आप चलो चलो आगे चलो। बहुत लंबा रास्ता है दोस्तों, ये देखिए बहुत लंबा है ये। अभी मेरी बारी है, इसको लेके जा सकता हूँ क्या? इसको सर्विस स्टिक पकड़ के जा सकता हूँ? हिलेगा क्या? नहीं होगा क्या? पक्का गिरेगा सर? सेल्फी स्टिक पकड़ के जा सकता हूँ क्या मैं? आराम से जाना, तो आपके मजबूती से आपके हाथ के साथ एकड़ा पकड़ सकते हैं. बट इट्स डिफिकल्ट. ಒಂದು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹೋಗೋದು ಚೈಲಿ ಇಂಪಾಸಿಬಲ್.